गाइस कैसे हैं आप लोग। तो ठंड बहुत है इसलिए हम बना रहे हैं एक चटपटी क्वांटिटी के साथ 50 ग्राम। तो मैंने यहाँ अदरक लिया है छील। मुझे छीलने सही से नहीं आता है बट फिर भी मैंने छील लिया। अब हम मिक्सर जार में इसे बारीक बारीक काट के पीस लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं पीसने के बाद। ओके, यहाँ हमने अदरक का अच्छे से पेस्ट बना लिया। इसमें सिर्फ अदरक है और कुछ नहीं, सिर्फ अदरक है। अच्छे से पेस्ट बना लिया। हाँ गाइस, एक और बात मैं बता दूँगी, अभी मेरा कैमरा सही नहीं दिख रहा है इसलिए ये वाइट दिख रहा है, बट ये वाइट नहीं, ये अदरक ही है और जैसा अदरक का कलर होता है वैसा है, ठीक है। और इधर मैंने गुड़ रखा है, इसमें मैं पानी डाल दे रही हूँ ताकि ये अच्छे से मतलब तब तक मिक्स हो। अच्छे से तो नहीं होगा, फिर मिक्स हो जाए फिर मैं इसको कढ़ाई में अच्छे से पाक बनाऊँगी। तो मैं इसमें पानी डाल दे रही हूँ इतना, और फिर मैं चलती हूँ अपने कढ़ाई के पास ताकि मैं अदरक को अच्छे से भूनूँगी। तो मिलते हैं। ये देखो गाइस, यहाँ हमने कढ़ाई को लिया अच्छे से गर्म कर, अच्छे से गर्म है। अब इसमें हम ये अपना अदरक का पेस्ट डालकर अच्छे से भून लेते हैं, ठीक है। तो नीचे हम इसे भून रहे हैं, हालांकि ये कढ़ाई में चिपक रही है, चिपकेगी क्योंकि इसमें हमने तो कुछ डाला नहीं, सिर्फ अदरक का पेस्ट है ना, तो ये चिपक सकती है। और इधर हमने गुड़ का पाल डाला है ताकि कभी कभी होता है ना गुड़ में मतलब बालू जैसा रहता है, किचकिच करता है, आप लोग क्या बोलते हैं पता नहीं, तो वो हम अपने छन्नी से छानने के लिए तब तक छान लेंगे, फिर इस अदरक में डालकर उस पाक को मिलाएंगे, ठीक है। तो दिखाते हैं आपको, घबराइए मत। ओके, और जब तक ये गुड़ हमारा हो रहा है, मतलब मिक्स हो रहा है वाटर में, तब तक हमारा ये जो नमक, अजवाइन और काली मिर्च है ये हम अदरक के पेस्ट में मिला देते हैं और इसे अच्छे से भूनते हैं अदरक के साथ। और इधर लगभग हो गई है छानने लायक, तो हम इसे अच्छे से छान ले रहे हैं, ठीक है। छान के मिलते हैं। हमने यहाँ पे गुड़ के पानी को छान लिया है अच्छी तरह। इसमें छोटे छोटे बारीक दिख रहे हैं जो कि हम लोग को बाद में अच्छा नहीं लगता खाने में और नुकसान भी करता है। तो हम इसे लेते हैं कढ़ाई में डाल, ठीक है। ये हमने इसमें सब कुछ डाल दिया है। अब हम इसे बस अच्छे से ड्राई हो मतलब एकदम सुखाएंगे, अच्छे से सुखाएंगे इसको, ठीक है गाइस। तो इसको अच्छे से मिला लेते हैं और अच्छे से सुखाने के बाद आपसे हम मिलते हैं। और हाँ गाइस, मैं मिलाते मिलाते एक बात आपसे कह देती हूँ कि इसमें एक राज की बात है जो कि मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। और आपसे उम्मीद है कि आप वीडियो को स्किप ना करें, अच्छे से देखें, पूरा वीडियो देखें, आपको समझ में आएगा। और आपके घर में भी बड़े बूढ़े लोग होंगे, उन्हें सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होगी, ठंड के मौसम है, तो आप ये बना कर उन्हें खिला सकती हैं। इससे उन्हें बहुत राहत मिलेगी। और गुड़ है, अदरक है, नुकसान भी नहीं करेगा, इसमें जो है ऐसा फायदे की चीज़ है। तो कुछ नुकसान मुझे नहीं लगता है कि कुछ नुकसान करेगा उन लोगों को, उन्हें देंगे आप भी तो उनको अच्छा लगेगा, फील अच्छा होगा। आप बाकी आपकी ये देखिए गाइस, गाढ़ा हो रहा है ना हमारा ये पेस्ट, और इसे हमें अच्छे से गाढ़ा करना है, एकदम अच्छे से, ताकि हम इसे छोटी छोटी गोलियां बना सकें, ठीक है। तो इसे आप और गाढ़ा कीजिएगा, अच्छे से गाढ़ा कीजिएगा, एकदम मिलाते जुलाते, ठीक है। ये देखिए गाइस, कुछ इस तरह हो जाएंगे एकदम टाइट, ठीक है। और इसके बाद अब हम इसको गोलियां बना लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं गोलियां बनाने के बाद। और दोस्तों, मैंने ये कहा था ना कि इसमें एक सीक्रेट है, आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो हमारा ये सीक्रेट है कि हम इसमें गोला बनाने के बाद काला नमक और पिसी हुई चीनी से इसे राउंडिंग दिए हैं ताकि ये मतलब खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगे। तो आप इसे मतलब स्टोर करके रख सकते हैं काफ़ी दिन तक, महीनों तक भी रख सकते हैं। आई मीन 6 महीने तक रख सकते हैं आप इसे स्टोर करके, क्योंकि देखिए इसको तो बार बार कोई बना नहीं सकता है, तो आप इसे खा सकते हैं, ठीक है।